AS150 इसका इंजन में बहुत बुरी तरह से साउंड क्रिएट कर रहा है और व्हाइट स्मोक फेंक रहा है। चलिए आपको पिस्टन रिंग को कैसे बैठाता है। तो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। दोस्तों मेरा नाम है कमालुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल कमाल ऑटोमोबाइल। फ्रेंड्स, आज का जो वीडियो का टॉपिक है आप देख सकते हैं बजाज पल्सर AS150 इसका इंजन में बहुत बुरी तरह से साउंड क्रिएट कर रहा है और व्हाइट स्मोक फेंक रहा है। चलिए आपको प्रॉब्लम दिखाता है। आइए बाइक को पहले स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं ये जो बाइक है 25,613 किलोमीटर गाड़ी चला हुआ है टोटल। इसका इंजन का ये हाल है दोस्तों, काफी बुरी तरह से साउंड क्रिएट कर रहा है दोस्तों और व्हाइट स्मोक फेंक रहा है। चलिए इस प्रॉब्लम को हम लोग सॉर्ट आउट करते हैं। पूरा चैसिस से हम लोग का इंजन ओपन करना पड़ेगा। पार्ट बाय हम लोग ओपन करेंगे, क्या खराब हुआ है, कैसे इस प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट करेंगे, सब वीडियो के जरिए से दिखाएंगे। तो गाइस अभी देख सकते हैं फाइनली हम लोगों का इंजन पूरा हम लोग ओपन कर चुका है। सिर्फ इसका क्या क्या काम कर रहे हैं आप लोगों को हम दिखाने वाला है। इसका जो टाइमिंग चेन है नया इसमें हम लोग ऐड करेंगे। स्टोन इसका गोइस्ट कंपनी का हम लोगों को मिला।
इसको बोर करके लेके आया दोस्तों। आप देख सकते हैं हीट का जो वेल्व है, चारों वेल्व हम लोग इसमें डाल रहा है, ठीक है। और क्लच प्लेट, इसका जो क्लच प्लेट है, क्लच प्लेट पूरा असेंबल हम लोग नया परचेज किया दोस्तों। आप इसका क्लच प्लेट आप देख सकते हैं 900। जो पैकिंग सेट आप देख सकते हैं, ये बाजार से हम लोग लेके आया है। इसका प्राइस क्या है 473 रुपीज। फुल किट आता है दोस्तों। कभी भी NX लोकल वाला पैकिंग ना ऐड करें, क्योंकि बहुत समस्या आ जाता है, मोबिल लीकेज का समस्या आ जाता है, ठीक है, याद रखना। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो पर बने रहिए। सर जी का गाड़ी है, यहाँ पे बैठा हुआ है, सर जी काम देख रहा है, ठीक है। और ये यहाँ पे सब मैगजीन हम लोग ओपन किया है, ठीक है। अभी बाइक में हम लोग ऐड करने वाले हैं। तो फ्रेंड्स वीडियो पर बने रहिए। इसका जो टाइमिंग को कैसे लेना है, पिस्टन को रिंग को कैसे बैठाना है, सब इस वीडियो के जरिए से आपको दिखाने वाला दोस्तों। जो दोस्त नया काम सीख रहे हैं उनके लिए वीडियो बहुत हेल्पफुल होगा। तो गाइस अभी देख सकते हैं फाइनली इसका जो हेड है, हेड में जो वेल्व रहता है इनटेक का एग्रेस हम लोग इसमें ऐड कर दिया है, चारों वेल्व, ठीक है, आप देख सकते हैं। और जो पिस्टन रिंग है, पिस्टन रिंग को कैसे बैठाता है तो देख सकते हैं, पिस्टन है, ऑयल रिंग है, आप देख सकते हैं। जो एम बनाना है इसको, ठीक है, ऐसे करके, शायद आपको दिखा पा रहे हैं हम, ऐसे करके इसको एम बनाना है, ठीक है। बस ये बैठ गया, एकदम सिंपल का काम है दोस्तों, कोई हड़बड़ी का कोई बात नहीं। देखिए ये बैठ गया, और साइड भाग रहा है, इस साइड में भाग रहा है। तो चलिए इसको इस साइड में दे देते हैं। बस ये बैठ गया, ठीक है। एक साइड में दिया, अभी दूसरा इस साइड में देगा, ठीक है, ठीक है। तो इसको ऐसे करके इसमें देते हैं। बस ये देखिए हम लोगों का वेल्डिंग कंप्लीट हो चुका है। एक कोने में हम लोग यहाँ पे जेड बनाना है, ठीक है, रिंग को, ठीक है। यहाँ पे एक जो दिया और एक यहाँ पे दिया, गौर से देखना इसको, ठीक है। एक कोना माता जो टॉप 2 है हम लोग ऊपर में दे देंगे, ठीक है। इंटर टॉप रिंग है, इसको इस साइड में दे देंगे, ठीक है। चारों रिंग को पोजीशन में रखना पड़ेगा, ठीक है। कंप्रेसर रिंग का मुंह है, एक टॉप रिंग का है, ये वॉल रिंग का है, ये साइड में ऑयल रिंग का। यहाँ पे जेड बना दिया हम लोग रिंग को लेके, ठीक है, ऐसे करके पूरा। और इनटेक वाला इस साइड में रहेगा, एग्जिस्ट वाला यही साइड में। देखिए यहाँ पे निशान है, ये हम लोगों का सलेंसर का टाइप हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों, रिंग हम लोगों को फिटिंग हो गया। अभी इंजन में हम लोग ऐड करते हैं, वीडियो पर बने।
तो गाइस अभी देख सकते हैं यहाँ पे बैलेंसर का टाइमिंग, यहाँ पे एरो का निशान रहता है, आपस में मिला लिया पिस्टन टॉप में लेके। और अभी जो छोटा वाला स्पॉकेट का जो बूस्ट रहता है यहाँ पे टाइमिंग चेन का, ये देख सकते हैं बूस्ट उसमें हम लोग ऐड कर दिया। और ये टॉप लिखा रहता है यहाँ पे टाइमिंग चेन का स्पॉकेट में, यहाँ पे एक टॉप वाला हम लोग ऊपर में दे देंगे, ठीक है। ऐसे करके देख सकते हैं, देखिए देखिए ऐसे करके इसको ऐसे करके इसमें ऐड कर देंगे, बस हम लोगों का टाइमिंग हो चुका है दोस्तों। ऐसे करके टाइमिंग को मिला था दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, तो गाइस आपने क्या देखा, इस पल्सर NX, AX 150, 125 सब एक ही मैगजीन, सब एक ही होता है। पिस्टन रिंग को कैसे फिटिंग करता है, टाइमिंग को कैसे लेते हैं, सब अब वीडियो के जरिए से आपको देखा है दोस्तों। तो चलिए, अभी बाइक हम लोगों का पूरा कंप्लीट हो चुका है, आप देख सकते हैं इंजन हम लोगों का पूरा कंप्लीट हो चुका है, चेसिस में हम लोग ऐड कर दिया है। अभी बाइक को हम लोग स्टार्ट करने वाला है, चलिए आपको दिखाते हैं। आइए इधर आओ, देखिए बाइक हम लोगों का एकदम स्टार्ट हो चुका है। पहले क्या हो रहा था, यहाँ पे बहुत ज्यादा वाइट स्पॉट देख रहा था, ठीक है। अभी हम लोगों का इंजन का साउंड क्वालिटी भी बहुत बढ़िया है दोस्तों, आप देख सकते हैं, ठीक है, एकदम फर्स्ट क्लास। ये एकदम बिल्कुल अभी ये बाइक ठीक हो चुका है दोस्तों। तो दोस्त, ये वीडियो अगर अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करना, और मेरा चैनल अगर पहली बार आए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को तरफ प्रेस कर देना, क्योंकि बाइक के साथ ऐसे इन्फॉर्मेशन का चैनल पर मिलते रहेंगे दोस्तों। तो मिलते हैं कोई नेक्स्ट कोई टॉपिक लेके दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।